100 साल से सचिवालय में चल रहा पुलिस मुख्यालय का आज बदल जाएगा पता ठिकाना। राजधानी के बेली रोड में 53,504 मीटर बिल्टअप एरिया वाला 7 मंजिला भवन निर्माण की लागत है 305 करोड़ रुपए। इसमें बेस आइसोलेशन तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। इस ग्रीन बिल्डिंग में 10 दिनों का पावर बैकअप भी है। यहाँ सीएम से लेकर डीजीपी तक का ऑफिस है। पटना देश की सबसे बड़े 10.25 किलोमीटर लंबी महासेतु पर केंद्र की मंजूरी। कोसी नदी पर बनेगा देश का सबसे लंबा पुल। 1293 करोड़ की लागत से 3.5 साल में होंगे बनकर तैयार। आरआरबी ग्रुप डी का 13 अक्टूबर से एडमिट कार्ड जारी। 4 स्टेप में करें डाउनलोड। 17 से 26 अक्टूबर तक होगी परीक्षा। आरआरबी ग्रुप डी के 63,000 पदों के लिए लगभग 2 करोड़ उम्मीदवार। सुपौल सदर प्रखंड के बलवा गांव में 6 नाबालिग बच्चों को हरियाणा के प्लाईवुड फैक्ट्री में बेचा। मधुबनी के बलराम यादव और ब्रह्मदेव यादव का हाथ। आधार कार्ड से छात्रवृत्ति लाने के दौरान रची साजिश। डीएम बैद्यनाथ ने दिया एसपी को जांच का निर्देश। अधिकारियों की बड़ी लापरवाही। उत्तर प्रदेश के रायबरेली में फरक्का एक्सप्रेस की दुर्घटना की चर्चा थमी नहीं कि गुरुवार को बिहार के समस्तीपुर हाजीपुर रेल मार्ग पर बिना ब्रेक के 160 किलोमीटर दौड़ी टाटा छपरा एक्सप्रेस। बाल बाल बचे यात्री। पटना हाई कोर्ट का अजीबोगरीब खुलासा। जमानत के बावजूद अभियुक्त विनीता देवी हत्या के मामले में 7 साल तक जेल में सजा भुगतती रही। कोर्ट भी हैरान। जहानाबाद के भरतुआ गांव में छेड़खानी के मामले में वायरल वीडियो ने नर्क बना दी बच्ची की जिंदगी। घर में कैद हुए सपने। बदनामी के डर से परिवार वाले कर रहे हैं पलायन की तैयारी। पटना सीबीएसई बोर्ड की 10वीं 2019 की परीक्षा प्रणाली में किया बड़ा बदलाव। थ्योरी और प्रैक्टिकल में अलग अलग की पास की अनिवार्यता खत्म। रेड क्रॉस सोसाइटी ने गरीबों को चश्मा देकर जिंदगी में रोशनी करने की अनोखी मुहिम की शुरुआत की। राष्ट्रीय अंधापन कार्यक्रम के तहत निःशुल्क जांच व चश्मा देने का भी प्रावधान। बेगूसराय हमरा चौक पर बेखौफ अपराधियों का तांडव। अंधाधुंध फायरिंग व बाल बाल बचे कार सवार माखन सिंह।